नमस्कार। मेरा नाम गलत ले लिया, मेरा नाम सुमेधा सिंह है। तो मैं जो पहली कविता प्रेजेंट करने जा रही हूँ उसमें कुछ ऐसा है थीम कि हम सबका दिल कितनी भी बार टूट जाए लेकिन हमारे अंदर प्यार करने की जो चाहत होती है, हिम्मत होती है, वो बार बार हम जुटाई लेते हैं। तो उस पे मैंने लिखा है कि हम सब चाहते हैं ना, हम सब चाहते हैं ना कि हमारा भी कोई हमसफ़र हो। कोई तो हो इस दुनिया में जो सिर्फ हमारा हो, कोई तो हो इस दुनिया में जो सिर्फ हमारा हो। कोई तो मिले ऐसा जिससे मिलकर इस सहमे से दिल को इश्क दोबारा हो। उम्मीदें बहुत करते हैं हम प्यार में, उम्मीदें बहुत करते हैं हम प्यार में, पर क्या करें किस्मत के मारे हैं ये प्यार बिकता भी तो नहीं बाजार में। कोई रात काटना जब मुश्किल लगे, कोई रात काटना जब मुश्किल लगे, वो चांद सा माथे पर बैठा रहे, कुछ ना कहे भले चुप ही रहे, बस मेरी खुशी में खुश और मेरे गम में मेरे साथ रोए। ऐसे एक साथी के काबिल तो हम सब है ना, ऐसे एक साथी के काबिल तो हम सब है ना, बरसों के पीर के बाद खुशियों को पाने का हमें भी तो हक है ना। इसकी लास्ट लाइन मैं कंप्लीट करती हूँ। हम सबका दिल एक ना एक बार ज़ोर से टूटा ज़रूर है, हम सबका दिल एक ना एक बार ज़ोर से टूटा ज़रूर है, पर इंसान दिल जाए तो जाए कहाँ। हम प्यार के ठेके पर मानो तिहाड़ी मजदूर हैं, हम प्यार के ठेके पर मानो तिहाड़ी मजदूर हैं। अब ये तो हो गया कि सबके दिल में प्यार की चाहत होती है, प्यार पाने की ख्वाहिश होती है, लेकिन एक आइडल फॉर्म ऑफ लव क्या होता है कि हमें किसी से कितना या कैसा प्यार करना चाहिए। तो उस पर मैं लिखती हूँ कि तुम्हारा यार कभी तुमसे रूठ कर ना सोए, तुम्हारा यार कभी तुमसे रूठ कर ना सोए, तुम्हारी कही बातों पर बेशक लड़ ले तुमसे, मगर बिना बोले चुप्पी से वो कभी ना रोए। बहुतों को लगता है ये लड़ाई झगड़े प्यार के किस्से होते हैं, बहुतों को लगता है ये लड़ाई झगड़े प्यार के किस्से होते हैं, पर यकीन मानो ये लड़ाई झगड़े ही किसी खूबसूरत सी कहानी के ख़त्म होने के छोटे छोटे हिस्से होते हैं। तो अगली बार कोई अपना तुमसे रूठ जाए, तो अगली बार कोई अपना तुमसे रूठ जाए तो तुम उसे मना लेना, कोई और उसे सहारा दे दे उससे पहले ही तुम उसे अपने सीने से लगा लेना। उसके गुस्से में कही बातों को तुम अपने दिल से मत लगाना, उसके गुस्से में कही बातों को तुम अपने दिल से मत लगाना, बातों का तो पता नहीं पर तुम अपने वादे ज़रूर निभाना। ये प्यार बड़ी जिम्मेदारी की चीज़ है, ये प्यार बड़ी जिम्मेदारी की चीज़ है, तुम संभाल सको तो ही ये जिम्मा उठाना, उसे धोखे में रखना और खुदा से दगा करना, उसे धोखे में रखना और खुदा से दगा करना। जब तुम्हें बराबर लगने लगे तुम किसी से बस इतना प्यार करना, तुम किसी से बस इतना प्यार करना। और एक मैंने लिखा है कि जब दो लोग अलग होते हैं और हमारे दिल में एक आस होती है, हालांकि हमें पता होता है कि वो वापस नहीं आने वाला है, वो बहुत दूर है हमसे और नहीं आएगा, लेकिन फिर भी वो जो आस है हम छोड़ना नहीं चाहते हैं। तो उस पर मैं लिखती हूँ कि वो बहुत दूर है मुझसे, वो बहुत दूर है मुझसे, फिर भी मुझे अपना सा क्यों लगता है, उससे मिलना एक ख्वाब है, फिर भी ये ख्वाब मुझे हकीकत से कम क्यों नहीं लगता है। वो पास रह के भी मुझसे दूर रहता था, वो पास रह के भी मुझसे दूर रहता था, मैं दूर रह कर भी उसको पास रखती हूँ, बस इसी बात से फ़र्क पता चल जाता है हम दोनों की मोहब्बत का। मैंने प्यार किया था उसे निभाने के लिए, वो वफ़ा भी करता था तो बस दिखाने के लिए। वो एक आस है, वो एक आस है दूर रह के भी पास है, वो एक आस है दूर रह के भी पास है, वो उम्मीद की एक लौ है और वही बुझता चिराग है। मेरी दुनिया जिससे रोशन होती है, मेरी दुनिया जिससे रोशन होती है, वो ऐसा एक एहसास है, मैं उससे इश्क कैसे ना करूं, वो मेरी सुबह का नमाज है। जा चुका है वो मुझे छोड़कर बेशक, जा चुका है वो मुझे छोड़कर बेशक, मुझे फिर भी उसकी तलाश है, मृग तृष्णा है मानो वो कभी नहीं बुझती, ऐसी एक प्यास है। ये दिल एक समंदर है, ये मेरी फेवरेट लाइन है तो सुनिएगा। ये दिल एक समंदर है जिसका पानी उफान मारता है,
ये दिल एक समंदर है जिसका पानी उफान मारता है, तुम्हारा मुझे नज़रअंदाज करना ठीक वैसा है जैसे किसी छोटे से पौधे को कोई भयानक सा तूफान मारता है। उसकी आंखों में मैंने हमेशा मोहब्बत देखी है, उसकी आंखों में मैंने हमेशा मोहब्बत देखी है। मैं कैसे कह दूं कि वो दगाबाज है। वो लौट आए तो चलो माफ़ कर भी देते उसे, वो लौट आए तो चलो माफ़ कर भी देते उसे, मगर लौट कर ना आना ही मानो उसका मिजाज है। एक आखिरी कविता जो मैंने 2 शब्दों पर लिखी है। 2 शब्द होते हैं, राज और हमराज। तो मैंने इस पर लिखा है कि राज और हमराज शब्दों में ज़्यादा फ़र्क नहीं है, पर मायने दोनों के समझना बहुत ज़रूरी है। राज और हमराज शब्दों में ज़्यादा फ़र्क नहीं है, पर मायने दोनों के समझना बहुत ज़रूरी है। वो जब बंद कमरे में तुम्हारा होता है, बाहर निकलते ही बेगाना हो जाता है। वो जब बंद कमरे में तुम्हारा होता है, बाहर निकलते ही बेगाना हो जाता है, तो मान लेना कि तुम उसके राज हो। लेकिन जब वो सारी दुनिया के सामने तुम्हारा हाथ पकड़े, बेखौफ होकर बिना डरे तुम्हें अपनी बाहों में जकड़े, तो मान लेना कि तुम उसके हमराज हो। बातें तो हम किसी से भी कर लेते हैं, बातें तो हम किसी से भी कर लेते हैं, पर जज्बात जब वो सिर्फ तुमसे साझा करे। रातों में तो सब याद करते हैं, किसी व्यस्त से दिन में भी जब वो तुम्हें याद करे, तो मान लेना कि तुम उसके हमराज हो। औरों के सामने जब वो तुम्हें अपना कहने से घबरा जाए, औरों के सामने जब वो तुम्हें अपना कहने से घबरा जाए, गलती खुद की हो फिर भी जब वो तुमसे नाराज हो जाए, बात भी जब वो अपनी मर्जी से करता हो, बात भी जब वो अपनी मर्जी से करता हो, उम्र भर के साथ के नाम से भी जो डरता हो, तो मान लेना कि तुम उसके राज हो। किसी का प्यार ना समझ पाए वो इंसान कहाँ होता है, किसी का प्यार ना समझ पाए वो इंसान कहाँ होता है, किसी के दिल को तोड़कर मुस्कुराना सबके बस में कहाँ होता है। तो अगली बार तुम किसी से प्यार करना तो पहले समझ लेना, अगली बार तुम किसी से प्यार करना तो पहले समझ लेना, क्योंकि किसी का राज और किसी का हमराज होने में फ़र्क होता है, बहुत बहुत फ़र्क होता है। एक आखिरी है मेरी कविता जिससे मैं एंडिंग करने चाहती हूँ, उसकी मेरी फेवरेट है। तो कुछ शब्दों में ही मैंने पूरा लाइफ को एक फ़्लो में बांधने की कोशिश की है। तो एक उम्र गुजरी है सबका दिल बहलाने में, एक उम्र गुजरी है सबका दिल बहलाने में, एक उम्र गुजरी है सबका दर्द मिटाने में, एक उम्र गुजरी है किसी रूठे को मनाने में, एक उम्र गुजरी है अपना सब कुछ दाव लगाने में, एक उम्र गुजरी है जिंदगी को जानने में, एक उम्र गुजर रही है मौत के करीब आने में, एक उम्र गुजरी है किसी का प्यार पाने में, एक उम्र गुजरी है किसी का प्यार पाने में, एक उम्र गुजरी है एक तड़प को मिटाने में, एक उम्र गुजरी है तुम तक आने में, एक उम्र गुजर जाएगी अब तुमसे दूर जाने में। शुक्रिया।